आज रन काफ़ी जल्दी उठ गया था एंड सनी तब जिम में ही थे, तो हम दोनों मॉर्निंग वॉक करने चले गए एंड इट वाज अ वेरी ब्यूटीफुल एक्सपीरियंस। एंड स्नो की वजह से सब कुछ डिफरेंट लगता है, तो एक बार तो हमें घर का रास्ता ही भूल गया था, सो वी हैड टू टेक जीपीएस हेल्प। एंड इस बार तो बहुत ही ज़्यादा स्नोफॉल हो रही है। आज भी स्नो स्टॉर्म था एंड द प्रोडिक्शन वाज 25 to 30 सेंटीमीटर ऑफ स्नो। तो हमने रेगुलर इंटरवल्स पे स्नो क्लियर किया एंड आवर फर्स्ट शिफ्ट वाज एट 12 PM। एंड मेरा देसी घी खत्म हो गया था, तो वो भी मैंने ऑन द साइड बनने के लिए रख दिया। इसको लो हीट पे बनने के लिए रख दो तो इसको स्टर करने की या देखने की कोई टेंशन ही नहीं होती। ये 3-4 घंटे में अपने आप ही बन के रेडी हो जाता है। एंड आज मैंने फिर से हाई प्रोटीन कबाब्स बनाए थे एंड दिस टाइम आई ऑल्सो एडेड फ्लेक्स सीड्स टू देम एंड यूज्ड देम एज पैटीज फॉर बर्गर। एंड आवर नेक्स्ट स्नो शॉवलिंग शिफ्ट वाज एट 5 PM एंड तब तक बहुत ज़्यादा स्नो हो चुकी थी, तो हमने रियान की भी थोड़ी सी हेल्प ली एंड द बेस्ट थिंग वाज ही वाज एंजॉयिंग इट। और 8 बजे तक मेरा देसी घी भी बन के रेडी हो गया था, तो इसके थोड़ा सा ठंडा होने के बाद इसको जार्स में ट्रांसफर कर दिया। एंड आज लॉन्ड्री डे भी था। लॉन्ड्री तो एक्चुअली मैंने सुबह ही कर ली थी, बट फोल्ड करने का टाइम एंड ऑफ द डे ही मिला। एंड आवर लास्ट स्नो शॉवलिंग शिफ्ट वाज एट 11 PM. Overall, it was a busy day, but we managed to have fun because all of us were working together. So that's all about our snow day. We will be back with another vlog. Until then, take care.